अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू पाका यूनिया। सब प्रिय संग आज हम मोटरसाइकिल प्लाजा पे हैं। इनके पास कुछ नए बाइक आए हैं, उसके साथ साथ प्राइस भी अपडेट हुई है बाइक्स की। तो आज आपको सारी डिटेल देंगे, एंड तक हमारे साथ रहें ताकि आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल सके। जल्दी से वो आप सनमाइट शो एंजॉय करते हैं। चलिए बस मोटरसाइकिल प्लाजा के मैनेजर से बात करते हैं, उज़ैर भाई से, और इनसे डिटेल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम उज़ैर भाई, कैसे हैं आप? अस्सलाम जी, ठीक ठाक। आप अपने इसमें उज़ैर भाई ज़रा बताइएगा कि कौन कौन से बाइक पहले तो नए आए हैं आपके पास, और उसके बाद उनकी डिटेल भी बताइएगा। इस वक्त जो मोटरसाइकिल है उनके रेट भी चेंज हुए हैं, महंगे हुए हैं, सस्ते तो हुए नहीं हैं। इस वक्त आज की जो रेट है वो 9 तारीख 6वां महीना है। इसमें जो रेट चल रहा है यूनियन स्टार का 57,500 का है। मज़ीद कोई चैनल के तौर से आएगा उसको हम कमी पेशी कर देंगे। उसके बाद अगर आप हाई स्पीड की जाने बात है तो 57 का आर एस टाइम रोड प्रिंस ये 70 है डिलक्स शेप में। अगर आप इसकी तरफ फोकस करके दिखाएं तो इसकी जो कैश प्राइस आ रही है वो 58,500 आ रही है कैश प्राइस, बाकी वो डिस्काउंट हो जाएगा। इसके बाद इसके साथ यूनाइटेड 125 खड़ा है, जो होंडा के बाद लोग, क्योंकि होंडा बजट से आउट हो चुका है, इस वजह से लोग रेफ़र करते हैं चाइना के कोई 125 उन्हें मिल जाए। तो इसकी जो कैश प्राइस आ रही है वो 91,000 आ रही है इस वक्त, बाकी उसको मज़ीद हम डिस्काउंट कर देंगे। इसके बाद यूनियन स्टार के ये ग्राफिक्स सारे हमारे पास अवेलेबल हैं। इसकी जो कैश प्राइस इस टाइम आ रही है 54,000 आ रही है। फ्रेश सीरियल होती है हमारे पास, पुराने सीरियल नहीं होती। वो लोग कहते हैं जी हमें बाहर से मार्केट से 52 या 51 का भी मिल जाता है, तो वो पुरानी सीरियल होती है और चला हुआ बाइक होता है। हमेशा आप कंप्यूटराइज इनवाइस लें जिसके ऊपर आपको रेट मेंशन होता है। इसके बाद हाई स्पीड का ये मॉडल आ रहा है जो नया आ रहा है 2021 की फ्रेश सीरियल। इसके बाद आगे तीसरे नंबर पे आप जाते हैं तो क्राउन 70 खड़ा जज्बा, जिसकी कैश प्राइस इस टाइम 56,500 आ रही है, जो डिस्काउंट हो जाएगा चैनल के दोस्तों से कोई आता है। इंस्टॉलमेंट वगैरह भी अवेलेबल है जी, इंस्टॉलमेंट भी अवेलेबल है। इसके बाद आता है क्राउन 70 सेल्फ स्टार्ट। किस्तों पे अगर कोई हमसे बाइक लेता है सेल्फ स्टार्ट छोड़ के, कोई नॉर्मल 70 है, उसका 17,500 एडवांस है, 4,600 किस्त है, और एक साल में उसको 70 से 71,000 रुपये के दरमियान पड़ जाता है। ठीक है, बाकी वो जितना जल्दी क्लियर करता है उसको डिस्काउंट भी होता जाता है साथ साथ। ट्रीट का सेल्फ स्टार्ट 100, जो कि माजूर अफराद के लिए भी ज़्यादातर रेफ़र करते हैं। अगर उन्होंने व्हील लगा दें 70 के साथ, वो चीज़ नहीं लग सकती कि बंदा के वो पावर उस तरह वो जनरेट नहीं करता जिस तरह 100 जनरेट कर सकता है। ड्यूल फ्रेम में आता है, 100 सीसी है, साल वारंटी है इसकी। इसकी जो कैश प्राइस आ रही है वो आ रही है 67,500 रुपया, बाकी वो डिस्काउंट उसको हो जाएगा। 125 का इसका सलेंसर लगा क्रोम में। उसके बाद सामने खड़ा है क्राउन 100 सिंपल शेप में, एक यूनाइटेड का आता है और एक इसमें आता है क्राउन का। ये आ रहा है कैश पे इस वक्त 62,000 रुपये का, बाकी कोई चैनल के तौर से आएगा उसको हम डिस्काउंट भी कर देंगे। इसकी टैंकी और शेप जो है वो काफ़ी हद तक 125 से मुनासबत खाती है। ड्यूल फ्रेम आता है। उसके बाद 1 ईयर वारंटी है इसकी भी। किसी का मसला तो कंपनी की ज़िम्मेदारी होती है। ये क्राउन 100 सेल्फ स्टार्ट है। इसके अगर आपको दिखाऊं तो इसमें एक सिंपल एडिशन भी हमारे पास खड़ा है और ये सेल्फ स्टार्ट भी है। जो सिंपल है वो आ रहा है इस वक्त 64 का, और ये सेल्फ है ये 72,000 का आ रहा है। सेल्फ स्टार्ट है, गियर इंडिकेशन भी इसमें मौजूद है, गियर आपको शो आउट कराएगा। आरपीएम मीटर है, स्पीडोमीटर है, हेलोजन लाइट है। बेसिकली इसकी जो शेप है वो यामा YBZ की शेप को कॉपी किया गया काफ़ी हद तक। उसके साथ खड़ा रोड प्रिंस 110 जैकपॉट। इसकी जो कैश प्राइस आ रही है वो 64,500 आ रही है, बाकी चैनल के तौर से कोई आएगा उसको डिस्काउंट मिल जाएगा। 6 मंथ इसकी वारंटी है रोड प्रिंस की, और क्वालिटी भी इसकी काफ़ी हद तक अभी बेहतर है, क्योंकि लोगों की डिमांड थी कि मोटरसाइकिल प्लाजा रोड प्रिंस होना चाहिए, तो इसलिए हमने कस्टमर की डिमांड पे रोड प्रिंस भी मंगवाया है। अगर कोई यूनाइटेड लेना चाहता है उससे ज़्यादा इसको भी वो रेफ़र करता है, क्योंकि इसकी शेप भी खूबसूरत है। अगर इसकी ग्राफिक्स की जाने आप आते हैं तो रेड टैंकी पे इन्होंने गोल्डन ग्राफिक्स दिए हुए हैं। ब्लैक टैंकी की तरफ अगर आप आते हैं तो उसमें उन्होंने जो है मेटल के एक किस्म के, है तो प्लास्टिक की, लेकिन उसमें शेप जो उन्होंने स्टील वर्क्स की दी हुई है। इसकी जो कैश प्राइस आ रही है 54,500 आ रही है, बाकी चैनल के तौर से कोई आएगा उसको हम डिस्काउंट भी दे देंगे। ये वो प्राइसेस हैं जो आज की डेट में चल रही है। प्राइसेस एक मंथ में 4-4 दफ़ा चेंज हो रही हैं, तो वो जो आपको रेट लिस्ट हम दिखा देंगे जब कोई कस्टमर हमारे पास लेने आएगा। इसके बाद रोड पर इसका 125 की तरफ आते हैं, जो कि प्योर होंडा 125 की शेप का इन्होंने कॉपी किया हुआ है। इसके मीटर के डायल भी काफ़ी खूबसूरत है, जो मुझे पसंद है, बाकी कस्टमर की अपनी एक डिमांड होती है। तो इसकी जो 6 माह वारंटी है, इसकी जो कैश प्राइस आ रही है वो 92,000 आ रही है, और यूनाइटेड के बराबर ही है। 6 मंथ वारंटी है। क्लेम सेंटर हमारे पास ही है, 5 ट्यूनिंग हम चैनल की तरफ से फ्री देंगे, कोई भी हमारे पास आता है तो। सही है, सही। इसके बाद अभी हम पहले चाइना को कवर कर लेते हैं, इसके बाद हम सुजुकी की जानिब जाएंगे। ये इसका आता है रोड किंग का। इसकी जो कैश प्राइस आ रही है वो आज टाइम आ रही है 52,500। इस वक्त सबसे सस्ता बाइक ये यार है। 1 मंथ पहले इसकी जो प्राइस है वो 51 थी, अभी बजट की वजह से उन्होंने बढ़ा भी दिया है।
क्या पता बजट में आने में और मज़ीद बढ़ जाए। सही हो गया। इसके बाद क्राउन HD मॉडल आता है जो कि प्योर होंडा 70 को कॉपी किया गया है। पम्प शाख आती हैं, ड्राई बैटरी है, कॉपर वायरिंग है, 1 ईयर वारंटी के साथ। इसके ग्राफिक्स भी जो है वो काफ़ी हद तक खूबसूरत हैं। बाकी इसके बाद वही सेल्फ स्टार्ट आ जाते हैं, यूनाइटेड आ जाता है, रोड प्रिंस है, यूनियन स्टार है, हाई स्पीड है, सारे 70 आपको मिल जाएंगे जो कि रनिंग में एटम में चल रहे हैं। जी सुजुकी अगर आप आते हैं इसमें एक बड़ी अच्छी स्कीम सिर्फ आपको मोटरसाइकिल प्लाजा से मिलेगी, वो है पार्क सुजुकी की अपनी ऑफिशियल स्कीम है। कोई भी सुजुकी का बाइक का परचेज़ करते हैं 2 साल में आपको कैश प्राइस पे पड़ेगा। इसकी जो कैश प्राइस है वो 2,90,000 रुपये है इस वक्त। अभी मज़ीद बढ़ने के इसके चांसेस बताए जा रहे हैं कंपनी की जानिब से। कंपनी के जो ज़राए हैं वो कह रहे हैं कि इसके प्राइसेस जो है वो अभी कुछ अर्से तक बढ़ जाएगी। 2 साल में कोई हमसे लेता है 25% एडवांस होता है, बाकी अगर अमाउंट वो देता है 2 साल में तो आपको कैश प्राइस में पड़ जाएगी। सही हो गया। इसके बाद इसका एक 150 आता है अलाई रिम डिस्क ब्रेक, 2,14,000 इसकी कैश प्राइस है। 2 साल के टाइम पीरियड पे कोई लेता है तो उसको कैश प्राइस भी पड़ता है। ये सुजुकी कंपनी की ऑफिशियल स्कीम है। एक इसमें मॉडल आता है 150 सिंपल जिसमें ग्राफिक्स चेंज है, अलाई रिम नहीं है, डिस्क ब्रेक नहीं है, उसकी कैश प्राइस 197,000 है। 110 है, 1,81,000 इसकी कैश कीमत है। ये प्योर इंपोर्टेड मॉडल होता है इनका, था ये संभल है, इंपोर्ट होके आता है। इसकी भी 2 साल में कैश प्राइस पे आपको पड़ता है 1,81,000 इसकी कीमत है, 25% एडवांस है। फाइल फीस जो सुजुकी कंपनी की ऑफिशियल है वो 9,000 तक तकरीबन होती है। अगर कोई एडवांस इसमें ज़्यादा देता तो उसकी फाइल फीस में कमी पड़ती है। न्यूज़ है भाई ये क्या है कि प्राइस बढ़ती जा रही है, कम नहीं हो रही? ये तो सर हुकूमत को चाहिए कि इसके ऊपर एक्शन ले। ये जो कंपनी है बेसिकली एक तो इम्पोर्ट भी चाइना से बंद हुई है, जिसकी वजह से जितना भी स्टॉक है वो सारा महंगा कर देते हैं। जो कंपनियों की मेल आती है उसमें उन्होंने यही लिखा होता है कि माल महंगा होने की वजह से हम प्राइसेस बढ़ा रहे हैं, क्योंकि हम जो क्या है सेल यूनिट कम करते हैं, हम मैन्युफैक्चरर नहीं है। तो कस्टमर ये कहता है कि आप बढ़ा रहे हैं, ये कंपनियां बढ़ाती हैं, इनका आपको लेजर भी दिखाया जाता है। कभी भी इनवाइस लें तो कंप्यूटराइज लें, आपको यहाँ से कंप्यूटराइज इनवाइस मिलती है। 5 ट्रेनिंग फ्री हैं, वर्कशॉप हमारे पास अपनी है। इसी किस्म का क्लेम आता है वो हमारी जिम्मेदारी होती है, जो चीज़ क्लेम के अंदर आती है। सही है, बहुत शुक्रिया ज़हर भाई, आपने काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दी हमें। चलें आपसे दोबारा मिलेंगे। मुझे उम्मीद है आपको आज का रिव्यू अच्छा लगा होगा। अगर आपको रिव्यू अच्छा लगा तो वजह को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर कर लें। कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइएगा जो बाइकों की प्राइस आजकल बढ़ती जा रही है तो इसके बारे में आपका क्या कहना है। बाकी वो आपको नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। स्टे ट्यून्ड, अल्लाह हाफ़िज़।